भूकंप के केंद्र को क्या कहा जाता है? पृथ्वी की सतह पर वह बिंदु जो भूकंप के उद्गम स्थल या जहाँ पर भूकंप शुरू होता है ठीक उससे ऊपर होता है, उसे ही हम भूकंप केंद्र या फिर अंग्रेजी में कहें तो एपी सेंटर कहते हैं। असल में भूकंप पृथ्वी के अंदर जिस स्थान से ऊर्जा निकलने से शुरू होता है उसे हम उद्गम केंद्र यानी हाइपो सेंटर कहते हैं। भूकंपीय तरंगे सबसे पहले एपिसेंटर पर ही पहुंचती हैं, इसलिए सबसे ज़्यादा विनाश और कंपन इसी क्षेत्र के आसपास महसूस किया जाता है। तो जहां पर जो है भूकंप आता है उसको हम एपिसेंटर बोलते हैं, और जहां से ऊर्जा निकलती है भूकंप के लिए उसको हम हाइपो सेंटर या उद्गम केंद्र कहते हैं। वीडियो साइंस लाइक शेयर सब्सक्राइब करें।